अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। जी तो आज हम लाए हैं आपके लिए न्यू व्लॉग, कुकिंग, ब्रेकफास्ट और फन मोमेंट्स। तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि ये देखें, ओमान में रात को लाइटिंग ऐसी होती है जैसे दिन है। और ये हम सुबह के लिए ब्रेकफास्ट बना रहे हैं बच्चों को देने के लिए, और फिर उसके बाद हम जाएंगे बाहर और अपना टाइम जो है ना वो स्पेंड करेंगे, क्योंकि विंटर सीज़न चल रहा है और विंटर वेकेशंस। तो परदेश में छुट्टियां मनाना ऐसे ही है जैसे बगैर चीनी के चाय पीना। लेकिन क्या हो सकता है, चलता है। फिर भी बगैर चीनी के चाय पी लेते हैं, मज़ा नहीं आता। ऐसे ही परदेश में रह के हम छुट्टियां तो मना लेते हैं लेकिन मज़ा नहीं आता, क्योंकि अकेले होते हैं। और जैसे ही 2024 जो है ना वो अब ख़त्म हो रहा है, तो उसके ख़त्म होने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं और 2025 के स्टार्ट को करते हैं शुरू और बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। गुज़श्ता कई सालों की तरह इस साल ने भी बहुत सी ज़हनी अज़ियतों से दो चार किया, चीज़ों के सही हो जाने की उम्मीदें तोड़ी। साल ख़त्म हुआ है, ज़िंदगी अभी बाकी है दोस्तों। आए इस नए साल को खुश आमदीद कहते हैं, एक नए जोश हिम्मत के साथ फिर खड़े होते हैं, अपनी इन चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश करते हैं जो हमारे इख्तियार में हैं, उन चीज़ों को रब के सुपुर्द करते हैं जो हमारे इख्तियार में नहीं। मेरी तरफ से आप सब को नया साल मुबारक। और याद रखें कि परदेश की छुट्टियां भी बहुत ख़ास होती हैं, क्योंकि ये हमें सिखाती हैं कि खुश रहना कहाँ से शुरू होता है। तो खुश इंसान अपने आप से ही शुरू करता है और अपने आप को ही खुश रखने की कोशिश करता है, क्योंकि दूसरे तो बहुत मुश्किल से खुश होते हैं। उन दूसरों को खुश करने से ना अल्लाह ताला जो है ना वो सबसे पहले खुश होता है, राज़ी हो जाता है। अल्लाह ताला को खुश करना ज़्यादा आसान है बजाय हम लोगों को खुश करें। तो इसलिए अपने आप को खुश रखें और अपने अल्लाह को राज़ी रखें। अच्छा, तो आप सब परदेसी भाइयों और बहनों की छुट्टियां कैसे मना रहे हैं, कैसे गुज़र रहे हैं आप ये टाइम को, तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा अपनी वेकेशंस के बारे में कि आप परदेश में कैसे छुट्टियां गुजार रहे हैं। 2025 को अभी से प्लान कर लें कि हमने किस तरह इसको गुजारना है। अपने माइंड को सेट कर लें कि हमने ख़ुद को मज़बूत करना है। जो गलतियां हम पहले कर चुके हैं उनको दोबारा नहीं करना, और एक नया साल और नई ज़िंदगी के साथ शुरुआत करनी है नए साल की। और ख़ूब जो है ना क्या कहते हैं, अपने आप को यानी कि अच्छा टाइम देना है, अच्छा वक्त देना है, ख़ुद को इम्पोर्टेंस देनी है, अपनी वैल्यूज़ को समझना है, बजाय हम क्या कहते हैं दूसरों को रिस्पेक्ट देते हैं, दूसरों के लिए सब कुछ करते हैं। इस साल सबको, जो भी हम सब दूसरों के लिए करते हैं, बस इस साल हमने जीना है अपने लिए, अपने लिए सारा कुछ करना है। घूमने फिरने के बाद जी हम पहुँचे घर, और घर आके मैंने जल्दी से क्विकली सी जो है ना वो डिनर रेडी किया, ताकि हम सब मिल बैठ के डिनर को एंजॉय करें। मैंने बनाया चिकन पुलाव, और एक हैवी बॉटम पॉट में ऑयल गरम करें और चिकन एडिट करें, और चिकन को 7 से 5 मिनट तक जो है ना आप इसको फ्राई करें, ताकि इसमें आपने खड़े मसाले डाल लेने और प्याज डालना है। उसके बाद आपने इसको अच्छी तरह मसालों को भून के मिक्स कर लेना है। जैसे ही मसाले हमारे थिक हो जाएं तो आपने ना क्या कहते हैं, आपने इसको अच्छी तरह भून लेना है ताकि इसका जो कच्चापन है ना वो ख़त्म हो जाए। इसमें दही, टमाटर, जो भी सारे मसाले हैं ना, जैसे भी आपके पास जो कुछ है, जो नहीं है उसको स्किप कर दें। और जो है, मैंने इसमें सिर्फ काली मिर्च, चिली फ्लेक्स और वो डाला, और गरम मसाला मेरे पास पिसा हुआ नहीं था, वो था खड़ा। अच्छा सा आपने चिकन को भून बना के जैसे ये सॉफ्ट हो तो फिर आपने
पानी जितना चावल है उस हिसाब से डाल के तो आपने इसको जनाब दम लगा देना है। फिर इस पुलाव को गार्निश करना है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो बताएं अगली रेसिपी कौन सी बनाऊं, कमेंट्स करके बताइएगा ज़रूर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और नेक्स्ट टाइम एक और स्पेशल वीडियो के साथ मिलेंगे। और बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए, खुश रहें और खुशियां बांटें। दोस्तों, बना लो स्वाद भरा खाना और जी लो आराम भरी रात। चिकन पुलाव खुशबू ऐसी कि दिल कहे सब कुछ छोड़ो और खाना शुरू करो। आप भी बनाएं और जल्दी से खाएं। अल्लाह हाफिज़, खुश रहें और खुशियां बांटें। बहुत सारी नेक तमन्नाएं आप सबके लिए।